إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو جو دین دے کر کے بھیجا تھا وہ دین زندگی کے ہر پہلو کا احاطہ کیے ہوئے ہیں زندگی کے ہر پہلو کو شامل ہے وہ دین انہی پہلوؤں میں سے ایک پہلو ہے معیشت کا مال کے حصول کا جو انسانی زندگی کی اساس اور بنیاد ہے ہمارا یہ اسلام جو ہمیں پیشاب اور پیخانے تک کی رہنمائی کرتا ہے آداب طہارت سکھاتا ہے جماع اور ہمبستری کے آداب بتاتا ہے کھانے پینے رہنے سہنے کے طور طریقے بتاتا ہے تو بھلا بتائیں کہ وہ اسلام ہمیں معیشت کے تعلق سے تجارت کے تعلق سے بزنس اور کاروبار بیوپار کے تعلق سے وہ رہنمائی تو نہیں کرے گا سوال ہے کہ ہمارا یہ دین جو ہمیں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں رہنمائی کرتا ہے تو جس چیز کے اوپر انسانی زندگی کا انحصار ہے معیشت مال اس کے تعلق سے یہ دین اسلام ہماری رہنمائی کیوں نہیں کرے گا اللہ تبارک و تعالی نے اس مال کے حصول کو دولت کو پیسے کو اپنے فضل سے تعبیر کیا ہے اللہ نے فرمایا وَآخَرُونَ يَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی سرزمین میں اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں محنت کرتے ہیں مشقت کرتے ہیں خون پسینہ ایک کر دیتے ہیں مال کے حصول کے لیے اور اللہ نے کیا فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ کہ لوگوں جب نماز ختم ہو جائے نماز سے تم فارغ ہو جاؤ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ نکل جاؤ پھیل جاؤ اللہ کی زمین میں اور اللہ کا فضل تلاش کرو مال تلاش کرو محنت کرو مزدوری کرو تجارت کرو بزنس کرو لیکن یاد رہے
नोट कर ले आप कि जिस तरह इस्लाम ने तिजारत को, बिजनेस को, कारोबार को, माल के हुसूल को हलाल और जायज ठहराया है, मना नहीं किया है, लेकिन इसको बिल्कुल आजाद भी नहीं छोड़ा है कि आप जिस तरह से चाहो बिजनेस करो, जिस तरह से चाहो अपने मनचाहा, अपने पसंद के मुताबिक, और जो चाहो, जो भी कारोबार चाहो, जिस तरह चाहो, बिल्कुल आजाद नहीं छोड़ा है, बल्कि उसके हुदूद, कुयूद, उसूल और जवाबित बयान किए हैं। उन्हीं उसूल और जवाबित की रोशनी में आपको तजारत करना है, आपको कारोबार करना है, आपको रुपया और पैसा कमाना है। उन्हीं उसूल और जवाबित के पेश नजर सवाल यह है कि वो उसूल क्या है, वो जाब्ता क्या है। तजारत का, बिजनेस का पहला उसूल तक्वा। कोई भी आदमी तजारत करने वाला हो, तजारत कर रहा हो, उसे चाहिए कि वो तक्वा शियार हो, तक्वे के साथ, अल्लाह के खौफ के साथ, उसकी रजा के साथ वो बिजनेस करे, वो तजारत करे, कारोबार करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से निकले, आपके सर के बाल गीले थे, आपके बालों से पानी टपक रहा था, आप अभी नहा करके निकले हुए थे, आपके चेहरे पर अजीबोगरीब किस्म की बशाशत, खूबसूरती और चमक जाहिर हो रही थी। सहाबे किराम ने देखा, कहने लगे, या रसूलल्लाह, नराकल यौम तय्यिबुन नस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आप बड़े ही अच्छे नजर आ रहे हैं, बड़े मुबारक मालूम हो रहे हैं, आपके चेहरे पर हशाशत, बशाशत और करोताजगी नजर आ रही है, क्या मामला है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तय्यिबुन नफ्स हूं, मैं बड़ा पाकीज़ा नफ्स लेकर के इस दुनिया के अंदर आया हूं, मुझे अल्लाह ने खुशहाल बना करके भेजा है इस दुनिया के अंदर। सहाबे किराम ने जब देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुशहाल हैं, बड़े ही हशाश बशाश हैं, ثم افاض القوم في ذكر الغنى, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सब्जो शादाबी को देख करके सहाबे किराम ने माल और दौलत का तस्करा कर दिया कि आज आप तो बड़े खुश हैं, माल और दौलत का तस्करा कर दिया सहाबे किराम ने कि कैसे कैसे लोग दौलतमंद होते हैं, किसी के पास इतना माल, किसी के पास इतनी प्रॉपर्टी, किसी के पास इतनी दौलत, किसी के पास इतने ऊंट, किसी के पास रेवर के रेवर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह बात सुनी तो आपने सहाबे किराम की हां में हां मिलाई, आपने उनकी मुआफ़त की और उसूल दिया, कायदा बताया, आपने फरमाया, ला बास लिमन इत्तका, लोगों, मालदारी कोई हरज की बात नहीं है, कोई गुनाह नहीं है, कोई कबाहत वाली चीज नहीं है, जाओ बिजनेस करो, तिजारत करो, कारोबार करो, लेकिन शर्त यह है, लिमन इत्तका, शर्त यह है तक्वे के साथ, अल्लाह के खौफ के साथ, अल्लाह की रजा के साथ, हलाल की पाबंदी करते हुए, हराम से अपने आप को बचाते हुए। इसलिए कि अगर एक जर्रा भी हराम की आमेजिश हो गई आपके माल में, तो खाने के जरिए से, पीने के जरिए से आपके जिस्म में दाखिल हो जाएगा, वो गोश्त बनेगा, खून बनेगा, हड्डियों में, रगों रेशे में पैवस्त हो जाएगा, और फिर बातें करते रहो, दुआएं करते रहो, मुस्तजाब नहीं होंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला उसूल दिया, ला बास लिमन इत्तका, ला बास बिल गिना लिमन इत्तका, मालदारी कोई हरज की बात नहीं है, कोई गुनाह के काम नहीं है, जाओ बिजनेस करो। और आगे आपने फरमाया, वस्सेहत लिमन इत्तका खैरु मिनल गिना, जो शख्स तक्वा शियार हो, तक्वे के साथ बिजनेस कर रहा हो, तिजारत कर रहा हो, कारोबार कर रहा हो, अगर इस तकवे के साथ उसे मालदारी नहीं मिलती तो दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है, एहसास कमतरी के शिकार होने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। रसूलुल्लाह बता रहे हैं, उसूल बता रहे हैं, पैगाम दे रहे हैं आप अपनी उम्मत को, वस्सेहतु लिमन इत्तका खैरु मिनल गिना, कि अगर तकवे के साथ आपको मालदारी नहीं मिलती है, आप कारोबार कर रहे हैं, तकवा इख्तियार किए हुए हैं, अल्लाह से डर रहे हैं, सच्चाई और सदाकत का, ईमानदारी का सबूत दे रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद आपके माल में बरकत नहीं हो रही है, आप बहुत बड़े लखपति करोड़पति नहीं बन पा रहे हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है। वस्सेहतु लिमन इत्तका, रसूलुल्लाह की हदीस है,
कि अगर तकवे के साथ ईमानदारी नहीं आती है, नहीं मिलती है, इसके बदले सेहत और तंदुरुस्ती मिलती है। तो लोगों सुनो, खैरुन मिनल गना, ये सेहत और ये तंदुरुस्ती ईमानदारी से कहीं ज्यादा बेहतर है, कहीं ज्यादा बेहतर है, कई गुना ज्यादा बेहतर है। अगर किसी शख्स को अल्लाह ईमानदारी नहीं देता, तकवे के साथ हलाल की पाबंदी करते हुए उसे सेहत अदा करता है, तंदुरुस्ती अदा करता है, तो फिर ये सेहत और तंदुरुस्ती उसके लिए मालदारी से भी बेहतर है। और आगे आपने फरमाया वतीबुन नफ्स मिन नईम, इसका मालदारी से कोई ताल्लुक ही नहीं है। वतीबुन नफ्स मिन नईम, हशाश बशाश रखना, खुशहाल नजर आना, हंसते और मुस्कुराते रखना, अच्छी तबीयत वाला होना, यह मालदारी के साथ जरूरी नहीं। रसूलुल्लाह पैगाम दे रहे थे उम्मत को, दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है। बहुत से लोग देखो मजदूरी करते हैं, मेहनत करते हैं, दिहाड़ी से काम करते हैं, खून पसीना करते हैं, धूप में काम करते हैं, लेकिन देखो कितने खुशहाल नजर आते हैं। बहुत से लोग लाखों करोड़ों में खेल रहे होते हैं, लेकिन जब देखो टेंशन ही टेंशन में, उनके चेहरे के हाव भाव से पता चलता है कितने दुखी दुख में मुबतला है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि माल आएगा तो खुशहाली आएगी, माल आएगा तो खुशी आएगी, माल आएगा तो सुकून आएगा, ऐसा जरूरी नहीं है। ये रसूलुल्लाह पैगाम दे रहे अपनी उम्मत को, नफ्स मिन नईम। पहला वसूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि तकवे के साथ बिजनेस करो, तिजारत करो। क्यों? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की मार्केट में गए, आपने वहां इशारा फरमाया, या माशर तुज्जार, ऐ ताजिरों की जमात, ऐ कारोबारियों, ऐ बिजनेसमैनों, ऐ व्यापारियों, सुनो। सब लोग अपना काम धंधा छोड़ करके रसूलुल्लाह के पास आ गए। आपने फरमाया व्यापारियों, कारोबारियों, सुनो, ये तिजारत करने वाले हजरात कयामत के दिन फासिक और फाजिर बनाकर के उठाए जाएंगे। वही आई है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, तहदीद और वार्निंग आई है रसूलुल्लाह की तरफ से। क्यों? ये क्या बात हुई कि इस्लाम ने तो बिजनेस को, कारोबार को हलाल किया है, फिर रसूलुल्लाह ये क्यों कह रहे हैं कि कयामत के दिन ताजिर हजरात, ये कारोबार करने वाले लोग फासिकों, फाजिर, बदअमल बनाकर के उठाए जाएंगे। क्यों? इसलिए कि जब ये कारोबार करते हैं, खरीदो फरोख करते हैं, लेन देन करते हैं, तो झूठ बोलते हैं, गबन करते हैं, जरा करते हैं, धोखा देते हैं, सामान के आयत को छुपाते हैं, और ये तमाम सब चीजें फासिकों, फिस्को, फुजूर वाली हैं, आदमी को फासिकों, फाजिर बना देती हैं। और वो हदीस जो बुखारी और मुस्लिम की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कि तीन शख्स ऐसे हैं जिन्हें कयामत के दिन अल्लाह माफ नहीं करेगा, अल्लाह उन्हें नजरे रहमत से नहीं देखेगा, उनको गुनाहों से पाक नहीं करेगा, और उनके लिए अजाब अलीम है, अजाब अलीम से दो चार करेगा। उन्हीं में से एक है अल मुनफिक सिलातहु बिल हल्फ कादी, झूठ बोल करके, झूठी कसम खा करके अपने सामान को, अपने सौदे को बेच रहा है, अपने कारोबार कर रहा है, झूठ बोल करके, झूठी कसम खा करके। अल्लाह कयामत के दिन उससे बात नहीं करेगा, उसकी तरफ नजर रहमत से नहीं देखेगा। माल आया 100 पीस, स्लिप में लिखा हुआ 100 पीस, और इत्तेफाक से वो 110 पीस आ गया, आपने कबूल कर लिया, 10 पीस को आपने हड़प लिया, पता ही नहीं कि हमारे पास स्लिप तो 100 जो है माल की है, 100 सामानों की है, 100 अदब की है। इस तरह से लोग गबन कर लेते हैं, गबन कर लेते हैं, धोखा देते हैं। इस तरह से लोग कारोबार के अंदर होशियारी और दूसरे लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। बाद लोग कहते हैं, मौली साहब अगर हम हलाल तरीके से बिजनेस करेंगे तो भीख मांगना पड़ जाएगा हमें, ऐसा बात लोग बोलते हैं। बाद लोग कहते हैं, मौली साहब कारोबार कैसा भी हो, किस तरीके का भी हो, 5% तो हराम चलता ही चलता है, कुछ ना कुछ तो बहरहाल झूठ बोलना ही पड़ता है। डरो अल्लाह से, डरो अल्लाह से। सहाबे किराम ने करके दिखाया है इस्लामी बिजनेस, और तरक्की के वो मनाजिल उन्होंने तय किए हैं कि दुनिया आज भी तंग है, आज भी हैरत है, हैरत में पड़ी हुई है। सहाबे किराम ने तरक्की के जो मनाजिल तय करके दिखाए हैं दुनिया को, इस्लामी बिजनेस करके, इस्लामी उसूल और साबते को सामने रख करके उन्होंने जो कारोबार किया है, उन्होंने जो बिजनेस किया है, दुनिया आज भी उसकी नजीर पेश करने से हासिल है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कौन नहीं जानता,
मक्का शहर ताजरों का शहर माना जाता है, वहां कोई खेती बाड़ी, कोई इस तरह का बिजनेस करने का, खेत जमीन के मामले का कोई कारोबार नहीं होता था। वो लोग तिजारत करते थे, बिजनेस करते थे। वो वादी गैर दीजर थी, कोई जरा वरा नहीं हो सकता, वहां पर कोई खेती बाड़ी नहीं हो सकती थी। वो लोग तिजारत करते थे। जो लोग पहले हालत कुफर में थे, बाद में जब इस्लाम लाए, और उन इस्लाम लाने वालों की फेरिस बहुत लंबी है। उन इस्लाम लाने वालों में जो सबसे बड़े ऊंचे नाम हैं, जिन्हें अशरे मुबशरा कहा जाता है, जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही साथ एक ही मिंबर पर जन्नत की बशारत दी, जिनमें अबू बकर भी हैं, जिनमें उमर भी हैं, उस्मान भी हैं, अली भी हैं, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ भी हैं, तलहा और ज़ुबैर भी हैं। इन्हीं की फेरिस उठा करके आप देख लीजिए। पहला नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का। ये जब खलीफा बनाए गए, जिस दिन इनके हाथ पर बैत हुई, खड़े हो गए कौम के सामने, बुखारी की हदीस, ऐलान किया, लकद अलिम कौमी अन हिरफती लम तकुन तअजिज़ु अन मौलत अहली। अबू बकर कह रहे हैं कि लोगों, ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम सब जानते हो कि मैं एक बिजनेसमैन हूं, मैं एक कारोबारी हूं, तिजारत करने वाला हूं। अबू बकर कह रहे हैं कौम के सामने, मैं एक कारोबारी वाला आदमी हूं, मेरा बिजनेस, मेरी तिजारत बिल्कुल सेटल है, बहुत अच्छी तरह से इसका सेटअप बना हुआ है। मेरे खाने खर्चे और दीगर जरूरियात से मेरा कारोबार आजिज नहीं है, यानी कोई तंगी तुरशी और फक्र फाका का कोई मसला नहीं है। वरना कोई यह ना समझ ले कि अबू बकर पहले तल्लाश था, पहले फकीर था, जब से खिलाफत हाथ में आई है तब से मालों की बौछार होने लगी है। कोई यह ना समझ ले लोगों के जहनों में उठने वाले शकों को, शुभार को उठने से पहले, पैदा होने से पहले ही उन्होंने खत्म कर दिया। उसके बाद आपने फरमाया कि ऐ मेरे कौम के लोगों, सुनो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद पूरी उम्मत का बोझ मेरे सर के ऊपर आ गया है। अब मैं कारोबार नहीं कर सकता, अब मैं बिजनेस और तिजारत नहीं कर सकता, लिहाजा फैन आला अबी बकर याकुलून मिन। अब आज से अबू बकर के आलो औलाद, उनके अहलो आयाल और मेरे मातहत रहने वाले जितने भी लोग हैं, सबके खाने खर्चे उनकी जरूरियात का बंदोबस्त खिलाफत के माल से होगा, बैतुल माल से होगा आज के बाद से। कौन कह रहे हैं? अबू बकर सिद्दीक कह रहे हैं। यह हदीस बुखारी की है, यह बता रही है कि अबू बकर एक बहुत बड़े बिजनेसमैन और ताजिर थे। और तरक्की इतनी की थी कि जब इस्लाम लाए तो उनके पास 40,000 दिनार मौजूद थे। कहने लगे कि अल्लाह ने मुझे हिदायत दे दी है, मेरा सीना ईमान के लिए खोल दिया है, अब मैं अपनी दौलत के दहाने खोल दूंगा। उन्होंने 7 गुलामों को, मर्द औरत समेत, जिनमें जिन्नीरा भी है, जिनमें बिलाल भी है, सबको आजाद कर दिया अपने माल से। किसकी बरकत थी? तिजारत की बरकत थी। और रिवायत में आता है कि सब के सब आजाद दिए जा रहे, उनके मालिक उनके आंखों उनको आजाद दे रहे थे इस्लाम लाने की वजह से। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने तिजारत, अपने बिजनेस के माल से उन 7 गुलामों को, जो आजाद किए जा रहे थे, 40,000 दीनार खर्च करके आजाद कर दिया। आज लोग सोचेंगे, आज गुलाम तो नहीं है, ये अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है कि गुलामों का मसला खत्म कर दिया है। वरना आज समाज में बहुत सारी बेवाएं मौजूद हैं, आज समाज में बहुत सारे यतीम बच्चे मौजूद हैं, आज समाज में बहुत सारे गिरे पड़े कमजोर मादे पसमादे लोग मौजूद हैं, उनकी किफालत करने वाला, उनका बोझ अपने सर उठाने वाला कोई मौजूद नहीं। बहुत लखपति और बहुत बड़े बड़े लोग मौजूद हैं, लेकिन वो कोई उनकी किफालत करने वाला, उनका दख दुख दर्द समझने वाला, बांटने वाला कोई मौजूद नहीं। ये अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है कि गुलामों का मसला उसने खत्म कर दिया है। वरना कोई इस्लाम की वजह से अजाब दिया जाता, जैसे मुशरिकी ने मक्का दिया करते थे, तो बताइए एक मोमिन के ऊपर क्या गुजरती। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर के ताल्लुक से फरमाया कि ये वो अबू बकर हैं, ये वो सिद्दीक हैं, मा नफानी मालुन मा नफानी मालु अबी बकर। कि लोगों सुन लो, अबू बकर के माल से मुझे कितना नफा पहुंचा है। कौन कह रहे हैं? रसूलुल्लाह कह रहे हैं।
लोगों, अबू बकर के माल से मुझे जितना नफा पहुंचा है, दीन इस्लाम को जितना नफा पहुंचा है, अल्लाह की तौहीद की सरबुलंदी के लिए अबू बकर के माल से जितना फायदा पहुंचा है, पूरी उम्मत के माल से उतना किसी के माल से उतना फायदा नहीं पहुंचा। यही अबू बकर सिद्दीक हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी मौका आया, आपने ऐलान किया तीरों की जरूरत है, तलवारों की जरूरत है, घोड़ों की जरूरत है, ऊंटों की जरूरत है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे आगे थे और एक मर्तबा तो हद ही कर दिया उन्होंने। ग़ज़वे तबूक के मौके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, गए घर अपने, पूरे घर के सारे असासे को, सारे दिरहमों दीनार को, घर में जो कुछ था सब उठाने के लेके चले आए। रसूलुल्लाह ने जब देखा कि अबू बकर सब लेकर के आ गए हैं, कहने लगे अबू बकर घर वालों के लिए भी कुछ छोड़ा है। कहा छोड़ा है? कहा क्या छोड़ करके आए थे घर वालों के लिए? कहा अब कई तो लहुम अल्लाह व रसूलहु, मैं अपने घर वालों के लिए अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ करके आया। इतने बड़े ताजिर, इतने बड़े बिजनेसमैन, इतने बड़े कारोबार करने वाले घर के अंदर से सारा सामान, सारे दिरहमों, सारे दीनार उठा करके ला करके रसूलुल्लाह के कदमों के लिए में डाल दिया। ये तिजारत और बिजनेस की बरकत थी। और ये तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का सरसरी तौर पर जायजा था। उस्मान गनी अशरे मुबशरा में से हैं, ये वो शख्सियत है कि एक मर्तबा नहीं, दो मर्तबा नहीं, चार मर्तबा नहीं, बारहा रसूलुल्लाह ने कहा कि अय उस्मान तुम जन्नती, अय उस्मान तुम जन्नती, अय अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूं, तू भी मेरे उस्मान से राजी हो जा। यही उस्मान है, मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए। बड़े बड़े ताजिर, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सरदार मक्का से हिजरत करके अपना सब कुछ छोड़ छाड़ करके जब मदीना आए, यहां आकर के निहत्थे हो गए। उनके पास पैसे दिरहम और दीनार मौजूद नहीं थे, पानी पीने के लिए तरस रहे थे। एक कुआं जो यहूदियों के हाथ में था, दीर रूमा जो यहूदी की मिल्कियत में था, एक मुद पानी तकरीबन 600 ग्राम 700 ग्राम का होता है, एक मुद पानी एक दिरहम में बेचता था वो कमबख्त। लोग निहत्थे हैं, उनके पास दिरहम और दीनार नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुसलमानों की एक हालत की कैफियत देखी कि मेरे मुसलमान पानी पीने के लिए तरस रहे हैं, आपने फौरन ऐलान किया, मैं अश्तरी भी रहूं मा फयतुहाली मुस्लिमीन फलहुल जन्ना। कौन है मुसलमानों में जो रूमा के कुएं को खरीद करके मुसलमानों के लिए वक्फ कर दे? अल्लाह उसे जन्नत अदा करेगा। उस्माने गनी आए, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हुक्म, ये बशारत, ये खुशखबरी सबके लिए है? कहा हां सबके लिए है। गए यहूदी के पास और मुंह मांगी कीमत अदा करके, मुंह मांगी कीमत, बाद रिवायतों में 20,000 दिरहम, बाद में 25, बाद में 35,000 दिरहम दे करके उस यहूदी को कुआं खरीद लिया और उसे मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया। यह है उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। किसकी बरकत थी? तिजारत की, बिजनेस की, कि इतनी बड़ी बड़ी रकम अल्लाह के रास्ते में एक झटके में खर्च कर देते थे। आज देखो मुसलमानों को, मस्जिद की तामीर का मसला हो, किसी गरीब बच्ची की शादी ब्याह का मसला हो, यतीमों की किफायत का मसला हो, किसी गिरे पड़े कमजोर की मदद का मसला हो, नहीं निकलता पैसा। लेकिन खुद की शादी करनी हो, खुद के नखरे और रस्म और रिवाज निभाने हो, तो देखो हराम की कमाई दौलत बेदरे खर्च करते हैं। अल्लाह तिजारत करो, बिजनेस करो, तकवे के साथ, अमानतदारी के साथ, सच्चाई के साथ, हलाल की पाबंदी करते हुए, लेकिन आप इन्हीं सहाबे किराम की जिंदगी उठा करके देखो, इतने बड़े ताजिर, इतने बड़े पैसे वाले, इतने बड़े दौलत वाले होकर के भी जब मरे दुनिया से गए तो तरके में क्या छोड़ करके गए? उठा करके तारीफ पढ़ लीजिए, क्या छोड़ करके गए तरके में अपने अपने बाल बच्चों के लिए? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत करके मक्का से लोग मदीना आए, देखा सब निहत्थे हैं, कुछ नहीं है, रहने के लिए घर नहीं है, खाने के लिए खाना मौजूद नहीं है, तो आपने क्या किया? किसी को मालूम है क्या किया रसूलुल्लाह ने? भारी तादाद में लोग मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए, किसी के पास घर नहीं है, किसी के पास खाने के लिए, पीने के लिए पानी नहीं है, पैसे नहीं है कि पानी खरीद सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआखात, ब्रदरहुड, भाईचारा करवाया, तुम फला के साथी, तुम फला के भाई, किसी
को किसी के हवाले कर दिया, किसी को किसी के हवाले कर दिया। खूनी रिश्ता नहीं था, सगे भाई नहीं थे, लेकिन ईमान का रिश्ता ये खून के रिश्ते से कहीं ज्यादा बड़ा रिश्ता होता है। हजरत साद इब्ने रबी के हिस्से में हजरत अब्दुल रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। अल्लाह अकबर, कौन अशरे मुबशरा में से है, जन्नत की बशारत मिल चुकी है। लेकर के गए घर अपने, हजरत साद इब्ने रबी ने कहा, मेरे भाई अब्दुल रहमान, मेरे पास दो घर हैं, दो घर हैं, एक घर तुम ले लो। अब्दुल रहमान, मेरे पास दो बीवियां हैं, तुम जिनको पसंद करो, जिनको तुम मुंतखब करो, मैं उसको तलाक दे देता हूं, तुम उससे शादी कर लो। अब्दुल रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मैं कारोबारी आदमी हूं, बिजनेसमैन हूं, मैं तिजारत करता हूं, आज से तुम मेरे तिजारत में, मेरे कारोबार में तुम मेरे शरीक, तुम मेरे पार्टनर हो। ये गैरत थी ईमान की, ये जज्बा था ईमान का। घर दे दिया, बीवी देने के लिए तैयार हो गए, अपने कारोबार में उन निहत्थे मुसलमानों को शरीक कर लिया। और हजरत अब्दुल रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ईमान वाले, अल्लाह के नेक बंदे, कहा मेरे भाई साद इब्ने रबी, बारकल्लाहु फीका व फी मालिक, अल्लाह तुम्हारे तुम में तुम्हारे माल में बरकत अता फरमाए। दुल्लूनी अला सूक, मंडी किधर है, मार्केट किधर है, मुझे मार्केट का रास्ता बताओ। कौन कह रहे हैं? हजरत साद, हजरत अब्दुल रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला, मार्केट किधर है, मैं कारोबार करना चाहता हूं, मैं बिजनेस करना चाहता हूं। अल्लाह की कसम, जीरो से उठा करके अल्लाह ने उन्हें मिलियन तक पहुंचा दिया। ये अब्दुल रहमान इब्न औफ, जीरो से उठा करके इसी कारोबार, इसी बिजनेस, इसी तिजारत, इसी व्यापार और धंधे की वजह से जीरो से उठा करके हलाल की पाबंदी करते हुए, हराम से बचते हुए। लोग कहते हैं कि अगर हराम छोड़ देंगे तो इनकम खत्म हो जाएगी, प्रॉपर्टी जो इनकम जो फायदा हो रहा है, फायदा लॉस हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा हमारा। और यहूदियों के बड़े बड़े प्लांट्स में हिस्सा ले रहे हैं, यहूदियों की बड़ी बड़ी स्कीमें चल रही हैं आज दुनिया के अंदर। इतना पैसा डालोगे तो इतनी मुद्दत में, छह महीने में, एक साल में डबल, बगैर मेहनत के बैठे बैठे पैसा हासिल करना चाह रहे हैं। यादाब है मुसलमानों के लिए, मुसलमानों के ऊपर ये स्कीम है। और बहुत सारे मुसलमान, एक आका जी है, आका जी नाम नहीं लेना चाहता मैं, सब कुछ सोहा हो गया, अपने घर अपने बिल्डिंगें बेच करके हीरा गोल्ड के अंदर इन्वेस्ट किया था, घर से भी गए, जो कुछ उनके पास मालो दौलत थी उससे भी हाथ धो गए। और अल्लाह अकबर, हमारे पास उलमा ने भी उनकी तारीफ की थी, उनके बिजनेस, उनके तिजारत की बारीकियों को न देखते हुए कि वो हराम कर रहे कमा रही हैं कि हलाल कर रही हैं, उनको न देखते हुए, बस आपा है, इस्लाम की हीरो है वो, कि अगर नबी के बाद अगर किसी को नबूवत मिलती तो आपा जी को मिलने चाहिए थी। आपा है आपा, उनके तकवा, उनकी खशियत और उनके चेहरे के हाव भाव से पकड़ लिया लोगों ने उन्हें, और खूब इन्वेस्ट किया, चले गए हाथ, जो भी किया था वो भी गया, जो प्रॉफिट जो इनकम आनी थी उससे भी हाथ धो बैठे। ये लानत है इस तरह की स्कीमें, चाहे बैंकों की स्कीमें हो, LIC की स्कीमें हो, या यहूदियों की स्कीमें हो, इतना पैसा डालो तो डबल पैसा या इतने परसेंट मिलने वाला है। अल्लाह ने, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हलाल कमाओ, मेहनत करो, मजदूरी करो, खून पसीना बहाओ। लेकिन नहीं, बैठे बैठे पैसा कमाने के चक्कर और इंसान सोचता है कि बैठे बैठे हमारे पास आए, ये जो कारोबार है इससे हम खाएंगे, ये स्टोर करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक मुसलमान जो जंगल में जाकर के लकड़ियां तोड़ता है, उसको अपने पीठ पर लादता है और ला करके उसे मार्केट में बेचता है, खून पसीना बहाता है, उससे उसके लिए बहुत बेहतर है कि वो किसी दूसरे के सामने हाथ फैलाए, किसी दूसरे के सामने अपनी परेशानियों पर रोना रोए। कयामत के दिन ये भीख मांगने वाले, कयामत के दिन ये दूसरों के सामने हाथ फैलाने वाले लोग इस तरह उठाए जाएंगे कि उनके चेहरे पर गोश्त नहीं होगा। चेहरे से अगर भी गोश्त निकाल लिया जाए तो फिर चेहरा कैसा लगेगा इंसान? इस तरह अल्लाह जलील करेगा,
सारे के सारे लोग इकट्ठा होंगे और सबके सामने उसके चेहरे से बोझ को हटा देगा, निकाल देगा। सब परेशान जाएंगे, दुनिया में भीख मांगा करता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक उसूल बयान किया, البيعان بالخيار ما لم يتفرقا, कि लेने वाला देने वाला बेचने वाला खरीदने वाला जब तक ये दोनों अलग थलग ना हो जाए, एक ही मजलिस में रहे, जब तक कि उनकी डीलिंग फाइनल ना हो जाए, दोनों एक ही मजलिस में रहे तब तक दोनों को इख्तियार हासिल है, चाहे वो अपने सौदे को वापस कर दें, चाहे वापस ले लें, उस सौदे की जो कीमत है उसमें कभी कमी बेची भी कर सकते हैं, इख्तियार हासिल है। और आगे आपने फरमाया फइन सदका वबैना, अगर उन्होंने सच्चाई का सदाकत का सबूत दिया, सच बोला और वबैना और पूरी वजाहत के साथ पूरा मामला, कटा फटा है, उसके डेट एक्सपायरी है, माल खराब है, उसमें गबन गरर और उस पर से कोई ऐब वाली चीज है, तो उसको बिल्कुल वाज़ह तौर पर बयान कर दिया, तो रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं बूरी का लहुमा की बैना, अल्लाह उनकी डीलिंग के अंदर, अल्लाह उनकी बैर के अंदर, उनके लेन देन के अंदर बरकत अदा कर देगा, अल्लाह बरकत पैदा कर देगा। वह इनका समा वह कैसा था, और अगर मामले को छुपा करके रखा, एक्सपायरी के छुपा करके रखा, सारी कटी फटी निकल गई, उसको रफू करा करके उसको आयरन कर दिया, या इसी तरह से पुराना माल है उस कवर वगैरह चेंज करके उसको नए डब्बे वगैरह में पैक करके मामले को छुपा दिया, कह रहा है कि बिल्कुल फ्रेश माल है, नया आइटम है, बिल्कुल ताजा ताजा आया हुआ है। वह इनका कमा, अगर उसने छुपाया, वह कदमा और झूठ के साथ खरीदो फरोख किया, मुहियत बरकत बईहिमा, तो अल्लाह उनकी बय से, उनकी डीलिंग से, उनकी खरीदो फरोख से बरकत को मिटा देगा, खत्म कर देगा। और यह आजाद है, जब आदमी के माल से बरकत अल्लाह छीन ले मिटा दे, तो आदमी के लिए रहमत नहीं जख्मत बन जाएगी, अजाब बन जाएगी। वक्त ज्यादा हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला से बस यही दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुसलमान भाइयों को तिजारत में आगे बढ़ने, तरक्की करने, हलाल की पाबंदी करते हुए, हराम से बचते हुए खूब तरक्की अता फरमाए, उनकी तिजारत में, उनकी बिजनेस में, उनके कारोबार में खूब तरक्की अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए, और इस्लाम के जो उसूल और क़ुयूद हैं, जो ज़वाबित हैं, उनको समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा मंसूर अल-इस्लाम वल-मुस्लिमीन वअज़िल अश-शिर्क वल-मुश्रिकीन वदमिर अअ'दा अद-दीन, اللهم انصر اخواننا المستضعفين في غزه وفلسطين, اللهم كلهم معينا ونصيرا, اللهم ثبت اقدامهم, اللهم ارحم موتاهم, اللهم اشف مرضاهم, اللهم امن روعهم, اللهم عليك بعدوك وعدوهم, اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوعيين, اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوعيين, اللهم شتت شملهم, اللهم شتت شملهم, اللهم فرق جمعهم, اللهم انهم قتلوا رجال المسلمين فاقتل رجالهم, اللهم انهم قتلوا نساء المسلمين فرمل نساءهم, اللهم انهم يتموا اطفال المسلمين فيتم اطفالهم, اللهم اجعل دائره الصوع عليهم, اللهم اجعل تدبيرا تدميرا عليهم, يا قوي يا عزيز, يا قوي يا عزيز, يا حي يا قيوم, يا رحمن يا رحيم, يا مالك الملك, يا من ذا الجلال والاكرام, يا فعال لما يريد, يا من تقول لشيء كن فيكون, يا حي يا قيوم, اللهم ارحم موتاهم, اللهم اشف مرضاهم, اللهم احفظ بلادنا, اللهم احفظ امهاتنا, اللهم حرر المسجد الاقصى, اللهم حرر المسجد الاقصى, اللهم احفظ بلادنا, اللهم احفظ مساجدنا, اللهم احفظ امهاتنا, اللهم احفظ ابناءنا, اللهم احفظ نساءنا, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم.